Sport, I think. Yeah, Meet Mahindra Sport in the quarter final tomorrow. 3 mega finale, regular grand finale, 40 plus final, and older new 40 plus final, and 2 semi final of city cricket. So it's going to be Arvind open the bowling attack, the captain of Jolly Sport Kamatgarh. Amol Patil, the experienced campaigner. Today Avi Patil not included in this side. This is the big upset for Jolly, because Avi is the wicket taker bowler. Slightly schedule is changed now. Indian playing on 7th match today, because 3rd match Mayuresh Sport Jai Bholenath, 4th match Maggie Pioneer, 5th match Sonadevi Temgar, and Mayuresh and Jai Bholenath winning team, then NR Borpara Jolly winner meet Maggie and Pioneer winner, then Indian and Dhanesh, and last Mahindra and SP. First ball this time, a lovely looking cover drive, picks on the off volley. Bindas Lasne off the mark with single, NR 1 for no wicket. The next match between Sanjay Matre FM team, Mayuresh Sport, and Sharad Bhair FM team, Jai Bholenath Sport, Saroli Pada. Very happy moment on VIP dice. Papya Khari, Karish Patil, Vishal Patil, they are enjoying there. Look at that beautiful sunglasses. Boarding by Papya Kharik, Bhavesh Matre, interesting man, Uchi Pasan. This time put away, mighty blow. What a six from Santosh Madvi, and what a start from Madvi. Ball is travelling all the way to the long on. Glorious shot, tremendous power, and a fantastic timing from Santosh Madvi. अतिशय उत्कृष्ट फटका, branded षटकार आपण पाहतोय संतोष मडवी याच्या बॅटमधून निघालेला. या षटकाराने संतोष मडवी आपला अकाउंट ओपन करतो आणि येणार बोरपाडा डिफेंडिंग चॅम्पियन संघाची धावसंख्या वाढून होते ती 7. यस द यस शरद मात्रे टुडे इज अ रिलॅक्स, बिकॉज गावदेवी लॉस्ट द मॅच यस्टरडे नाईट विथ ज्ञानेश्वर मात्रे. In Durban, Hasnain watching the match in South Africa's beautiful city Durban. All the best for Zahir and MLA Trophy. Arvind, right arm over the wicket. But this time another loosener, and Santosh Madvi once more. A massive hit for 6. In Durban, South Africa, watching on YouTube, the famous city of South Africa. Look at that, beautifully played. Loosener around the off stump, put away very easily, over long on. This is the aggressive start from NR Borpara, back to back 2 sixes from Santosh Madvi. He is on sixer hat trick. If he will match sixer hat trick, he will get 500 rupees from Sachin Tare. अतिशय उत्कृष्ट फलंदाज आपण पाहतो, बॅक टू बॅक 2 षटकार फेस केले त्या फलंदाज संतोष मडवे याने. आक्रमक रुद्र अवतार धारण केलेला आहे संतोष मडवे याने. Here goes Arvind. Another full toss, missed time, and this is a nicely held no ball signal from umpire. I think that was a beamer. Yes, just over the waist height. Santosh survives there, missed time is stroke. 2-2 score now, NR moves up to 15. Naresh Mali FAM team, what a start. The defending champion of MLA Trophy, Arvind Tan. Over page this time, loft, Amol is there, excellent taken,
Oh, we were Trump signal 6 runs. The foot is touched to the ropes and finally 6 runs. This type of incidents in Reliance World Cup 1987 when Stewart taken same place of catch but crossed the ropes, touched the ropes. So what I start from NR Borpara, very rapid start, very expensive also far. This time tucked away on the onside, fielder find the ball at deep back to square leg, not connect proper middle of the bat from Bindas Lasne. So one to score now, his score was up to 22. What I start from NR Borpara, and Atish Patil told me earlier, they are looking 80 plus. The dashing captain, this time left lone and right decision, he bows in Dusra Molla, white signal from umpire. So 23 for no wicket, NR Borpara. This is the extraordinary start from NR Borpara, Shubhat Dhumal, I think. Because these two are in attacking mood. This time not a very good stroke, try to play through the cover. Ball is travelling, non-striker stumps, ricochets to the short mid-wicket, but enough time, batsman gets another one. And that marks a very, very expensive overturn from captain of Jolly Sport Kamatgar, Arvind, given away 24 runs. Ek over 24 run aur koi wicket nahi. Kya shuruaat hai Naresh Mali fam team ki. अतिशय उत्कृष्ट सुरुवात दोन्ही सलामीवीरांकडून आपल्याला पाहायला मिळते. देखिए आज का शेड्यूल थोड़ा सा चेंज है, इसके बाद मैं आवाज देना चाहूंगा मयूरेश स्पोर्ट और जय भोलेनाथ के कैप्टन को, उसके बाद मैगी 11 और पाइनियर सोना देवी का मुकाबला रहेगा मयूरेश और जय भोलेनाथ टीम की विजेता टीम से. एनआर बोरपाड़ा और जॉली का ये जो मैच चला है और मैगी और पाइनियर का जो मैच जीतेगा वो छठा खेलेगा. सातवें पे फाइनल से पहले फाइनल बिंडियन और धनेश, और आठवें पे सबसे बड़ा इनकाउंटर महेंद्र और एसपी दापोडे. हरेश पाटिल का दिमाग भी मेंटोस खा के चलता हुआ. आखिर के जो 3 मैच रहेंगे ना शुभात धुमाल, कोई भी अपनी जगह से हलेगा नहीं. गेंदबाजी में दूर वाले छोर से मरता क्या ना करता एक्सपीरियंस कंपेनर अमोल पाटिल को बुलाया गया है. हालांकि विकेट टेकर गेंदबाज रहे अमोल पाटिल. संतोष मडवी के लिए कदमों का इस्तेमाल, निकल के मारने की कोशिश, बढ़िया सोच, ब्लॉक होल्ड में गेंद को रखा. ये एक्सपीरियंस है अमोल पाटिल का. कोई रन नहीं. बिंदास लसने उनके पास गए कुछ समझाने के लिए. ये देखिए बहुत खूबसूरत गेंद बचाया था छोटी बैकलिफ से. राइट आर्म ओवर द विकेट, इस मरतबा छोटी बैकलिफ से कवर ड्राइव लगाते हुए डीप कवर में गेंद पहुंची है. 1 रन बनता हुआ स्कोर में, स्कोर एनआर का आगे बढ़ता हुआ पहुंचा है 25 रन बिना किसी विकेट के, 25 विदाउट लॉस. संजय मात्रे एफ एम टी, मयूरेश के कैप्टन और भोलेनाथ स्पोर्ट्स के कैप्टन, आप दोनों को टॉस के लिए तैयार रहना है. राइट आर्म ओवर द विकेट आते हुए इस मरतबा स्विच इट, गैप में कोई मौका नहीं, 4 रन. इस चौके की मदद से स्कोर तेजी से आगे बढ़ता हुआ एनआर का पहुंचा है 29 रन बिना किसी विकेट के. काउंटर अटैक शुरू होता हुआ अमोल पाटिल. बिंदास को कदमों का इस्तेमाल, निकल के मारा लॉन्ग ऑफ पे, सीधा फील्डर के हाथ में, आउट हो गए बिंदास लसने.
ये सीजन बिंदास लसने के लिए उतना अच्छा नहीं रहा है शुभा धुमाल नक्की गेल्या वर्षी पहिले अर्धशतक फाशस हाफ सेंचुरी आपण पाहिली होती फायनर संघाविरुद्ध बारा चेंडू मध्ये झलकलं होतं पहिलं षटक अर्धशतक हे आपण पाहू शकता रिप्ले मध्ये कशा प्रकारे फलंदाज बाद झाला होता स्टेप आउट होऊन मारण्याचा प्रयत्न चेंडू खूप वेळ हवेत होता आणि कौतुक करावे लागेल क्षेत्ररक्षकाचं पहिला हादर बसतोय येणार बोरपाडा संघाला बिंदास लसण्याच्या रूपाने विकेट गिरता हुआ यहां पर पहला 29 पर नए बैट्समैन बल्लेबाजी को योगी को भेजा है आज एनआर बोरपाड़ा ने रणनीति को बदल दिया है ये वही योगी है जिन्होंने धनेश कुकसे की गेंदबाजी का जुलूस निकाला था मेगा फिनाले में पिछले एमएलए ट्रॉफी के निश्चित गेले वर्ष अंतिम सामने होते धनेश एलेवना संघा विरुद्ध योगेश ने अतिशय उत्कृष्ट खेली पेश की होती सामना करे गेंदबाज अमोल पाटिल का लेकिन अमोल पाटिल फिर से अपने टीम के लिए ब्रेक थ्रूअर बने हैं उन्होंने ब्रेक थ्रू दिया अपने टीम के लिए अमोल पाटिल संतोष को छोटी बैकलिफ से फिर से पुश किया गेंद को एक रन पॉइंट पर इस ओवर में रन उतने आजादी से नहीं बन रहे हैं 29 से 30 पे पहुंचा स्कोर एक विकेट गंवाने के बाद 30 फॉर द लॉस ऑफ वन विकेट आप देख रहे हैं क्रिकेट के रंग महिंद्रा स्पोर्ट्स के संग अमोल पाटिल योगी के लिए इस मरतबा फुल पे लेके टर्न करते हुए ऑन साइड में फील्डर मौजूद है मोती एक से ज्यादा कुछ भी नहीं 31 पे पहुंचा स्कोर बहुत खूबसूरत ओवर अमोल पाटिल का जिसमें उन्होंने केवल 7 रन दिए बिंदास लसने को आउट किया इसलिए मैं अक्सर कहता हूं कि एक्सपीरियंस इज नॉट ओनली बेस्ट टीचर बट ऑल्सो बेस्ट फीचर नक्कीच पहिलं षटक अरविंद ने हाताळलं होतं महागडा ठरलं होतं 24 धावा दिले होते त्यानंतर अनुभवी एक्सपीरियन्स कंपेनर अमोल यांनी आपल्या अनुभवाचा पुरेपूर फायदा उचलताना या षटकामध्ये मात्र जॉली कामतगर संघाला कमबॅक करून दिलेले आपण स्कोरबोर्ड पाहू शकता 7 चेंडूंचा सामना करताना 16 धावसंख्या केली होती संतोष माडवी बिंदास यांनी 5 चेंडूंचा सामना करताना 12 धावा केल्या होत्या योगी नुकताच खेळपट्टीवर आलेला आहे 1 चेंडूमध्ये 1 धावीवर नाबाद आहे मरता क्या ना करता प्रेम को अब बुलाया गया इस एंड से मसल्स गेंदबाज हैं तालुका क्रिकेट में प्रेम साथ ही साथ साहिबान फक्की और बालाजी के नितिन ये तीन ऐसे गेंदबाज हैं जो मसल्स गेंदबाज हैं प्रेम का सामना करेंगे योगी प्रेम राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए योगी के लिए लंबा हिट लेने की कोशिश बाहरी किनारा पैर नहीं चले थे वाइड ऑफ वॉली थी आउट हो गए वहां पर योगी अपने जगह से ही गेंद को खेलना चाहता योगी ने नए बैट्समैन संदीप मडवी जॉली अब कोशिश कर रही है मैच में वापस आने की नक्कीच मागील चेंडू आपण बघितला फद्दल ललितचा वापर करताना दिसला होता फलंदाज जागून खेळण्याचा प्रयत्न केला होता आणि बॅटला स्पर्श करून चेंडू यशच्या हातामध्ये स्थिरावला होता योगी हा बादून फेलमध्ये फसलेला नवीन फलंदाज संदीप मडवी संतोष मडवी आणि संदीप मडवी ही जोडी आपण मैदानामध्ये पाहतोय आज काफी तेज हवाएं बह रही है मैदान के ऊपर और धीरे धीरे दर्शक हमसे जुड़ते हुए अगला मुकाबला मयूरेश बनाम जय भोलेनाथ स्पोर्ट्स सरोली पारा उसके बाद क्लैश ऑफ टाइटंस दो बड़ी टीमों का मुकाबला मैगी बनाम पाइनियर संजय मात्री जी हमसे जुड़ चुके हैं आपका हार्दिक स्वागत है आप उनको आप देख सकते हैं टीवी मॉनिटर पे मैन क्रिएट द हिस्ट्री ऑफ एमएलए ट्रॉफी 6 टाइम कंसेक्यूटिव कल हमारे बीच भारत के फॉर्मर तेज गेंदबाज अभी कुड़विला जी थे
31 रन दो विकेटों के नुकसान पे। फॉर्मेट को चेंज किया गया है, आखिर के जो तीन मैच रहेंगे वो सांस रोकने वाले मैच रहेंगे, जहां फाइनल से पहले फाइनल भी इंडियन बनाम धनेश भी रहेगा, महेंद्र बनाम एसपी दापोडे रहेगा, और जो मैच रहेगा उससे पहले का क्वार्टर इस मैच की विजेता टीम और पायनियर और मैगी की विजेता टीम। निश्चितपणे पॅक क्राउड आहे आपल्याला पाहायला मिळेल, खचाखच स्टँड गॅलरी सर्व भरलेले आपल्याला पाहायला मिळतील। रोहन सेलके यांच्याकडून आमदार चषक 2018 साठी आणि एनआर बोरपाडा संघासाठी हार्दिक शुभेच्छा दिल्या आहेत बोरपाडा इथून। संजय म्हात्रे फॅम टीम, मयुरेश स्पोर्ट्स के कॅप्टन और शरद भोईर फॅम टीम के कॅप्टन, आप दोनों को टॉस के लिए तैयार रहना है। गेंद बदली जा रही है, ओवर समाप्त हो चुके थे दो, तीसरे ओवर की पहली गेंद पर आउट हो गए योगी। योगी ने अपने टीम के लिए कुछ भी नहीं किया, कुल मिलाकर एक रन बनाया और बिंदास ने आउट होने से पहले 12 बनाए। संतोष मडवी ने फिर साबित किया है कि वो तालुका क्रिकेट के इतने महान ऑलराउंडर क्यों हैं, कितने पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, दो सिक्सर लगाए, 16 पे खेल रहे हैं संतोष मडवी। संदीप मडवी इस सीजन के शुरुआती दौर में बहुत अच्छे फॉर्म में रहे, इस मरतबा खड़े खड़े शॉट हवा में, लेकिन सेफ लैंडिंग, चार रन। मिड ऑफ लॉन्ग ऑफ थोड़ा सीधा खड़ा था और थोड़ा अपने आप को इनसाइड आउट करके ऑन दी राइस खेला था, वाइड इश लॉन्ग ऑफ बाउंड्री के बाहर चार रन। आज हमारे कमेंटेटर उड़ा या शुभा धुमाल काली पीली में, मेरा मतलब है पीला शर्ट और काली पैंट। इस मरतबा अंदर लगी अगेन, ड्राइव करना चाहते थे, शॉट फाइन लेग पे पहुंची, लेकिन उनकी कमेंट्री से सभी को लाल पीले कर देते हूं। डॉक्टर गणेश मात्रे आपला हार्दिक स्वागत आहे आमदार चषक 2018 मध्ये, वेलकम, सुस्वागतम। राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए, इस मरतबा ड्राइव किया एक रन। इस वक्त हबीब टेक्सटाइल प्राइवेट लिमिटेड और हबीब फैब्रिक के प्रोप्राइटर बहुत ही मशहूर और दिग्गज लीडर भी हैं। हबीब अंसारी ने स्पेशली संजय मात्रे, रुपेश मात्रे, महिंद्रा स्पोर्ट और एक खेलने वाली दोनों टीमों को ऑल द बेस्ट कहा है। आपका इस्तकबाल है हबीब भाई एमएलए ट्रॉफी में। राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए, क्रीज के कोने से फुलर लेंथ की गेंद, मजबूर किया बैट्समैन को छोटी बैकलिफ से खेलने के लिए। डीप मिड ऑफ पे गेंद को उठाया अरविंद ने, पिछले दो ओवर में रनों पे रोक लगा दिए जॉली स्पोर्ट का मत कर। जॉली स्पोर्ट वैसे भी बहुत ही किलर स्ट्रिक टीम है और इस टीम के कई कीर्तिमान है टेनिस क्रिकेट में। राइट आर्म ओवर द विकेट, क्रीज के कोने से फुल टॉस गेंद, बीमर फायदा नहीं उठा पाए, कैच जरूर हुआ था, लेकिन दो रन स्कोर में बढ़ते हुए फ्रीट। आज बीमार गेंदबाजी हो रही है, दूसरा बीमार है इस इनिंग में, देखना है संतोष मडवी बीमार पे फ्रीट जो मिला है उसका क्या हल करते हैं। स्कोर 39 रन, अच्छे टोटल पर इस वक्त चल रही है एनआर बोरपाड़ा। ये जाएंगी बाहर, 6 रन। ओवर 45 रन और दो विकेट, 15 का करंट रन रेट चलता हुआ। आने वाले बल्लेबाजों में कप्तान आतिश पाटिल अच्छे फॉर्म में है, बहुत लंबी बैटिंग लाइनअप है, हर्षद चौधरी हैं, जबकि डगआउट में इस वक्त बंटी शिल्के नजर आ रहे हैं। आपका भी हार्दिक स्वागत है, बहुत ही नामची
खिलाड़ी भी है और आमची स्पॉन्सर भी है। येणारा बोरपाडा संघ आपण पाहतोय, गेल्या वर्षीचा विजेता संघ जॉली स्पोर्ट्स कामतगर संघाचं गेल्या वर्षी मराठा पंजाब संघासमोर आव्हान संपुष्टात आलं होतं। सुनील घरत यांनी अर्धशतक मराठा पंजाबचा करून खेळताना जॉली विरुद्ध झलकलं होतं। 65 धावांची इनिंग पेश केली होती, गेल्या वर्षीच्या हंगामामध्ये ते 36वं अर्धशतक ठरलं होतं। गेंदबाजी में एक और तब्दीली की गई है, दूर वाले छोर से भिवंडी के रिकी पॉइंटिंग मोती को बुलाया गया है। आप देख रहे हैं क्रिकेट के रंग महिंद्रा स्पोर्ट्स के संग, ये मनोहर तरे को दिखाया जा रहा है हमारे ऑफिशियल अनाउंसर। मोती स्विच हिट की कोशिश, क्लीन बॉल, बहुत खूबसूरत गेंद से शुरुआत मोती की। बैग से करेंगे सबका स्वागत, बैग से करेंगे सबका स्वागत, खरा शॉर्ट सिलेक्शन ही आपल्याला पाहायला मिळाला होता। नवीन फलंदाज स्वतः संघ नाही का येणार बोरपाडा संघाचा आतिश पाटील मॅन फ्रॉम वल, गेल्या वर्षी ग्रामीण हंगामामध्ये नंबर 1 वर रँक होता ऑलराऊंडरच्या लिस्टमध्ये। आतिश पाटील येणार बोरपाडा संघाचा संघ नाही काय, पाहूया कशा प्रकारची फलंदाजी करतोय। आतिश पाटील नए बैट्समैन बल्लेबाजी को आए, स्कोर है 45 रन एनआर बोरपाड़ा 3 विकेटों के नुकसान पर। गेंदबाजी कर रहे मोती आतिश पाटील को, अच्छा ट्राई, बिल्कुल आंखों के नीचे दिलकश स्ट्रोक, मिडल ऑफ द बैट पुश किया 1 रन के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर में। 46 पे पहुंचा स्कोर 3 विकेटों के नुकसान पे। मोती संतोष मडवी के लिए, बढ़िया लेग कटर, उछाल भी बहुत अच्छा था और स्विंग भी हुई थी गेंद टिप्पा खाने के बाद। अतिशय उत्कृष्ट चेंडू पडल्यानंतर बाहेरच्या बाजूने ओलत आहे, रिप्ले मध्ये आपण पाहू शकता कशा प्रकारे चेंडू आतला होता, अनपेक्षित बाउंस झाला होता, उसलला होता। इस मरतबा मिस टाइम स्ट्रोक है, गेंद हवा में, फील्डर नीचे, बड़ा विकेट, कब छोड़ने वाले थे अमोल पाटिल, उनको पता था ये कैच नहीं, उनकी तरफ मैच आ रहा है संतोष मडवी का। बढ़िया बल्लेबाजी के बाद आउट हुए संतोष मडवी, आउट होने से पहले 23 रन बनाए। ये देखिए एलिवेशन नहीं था, खेलना चाहते थे मिड विकेट पे, मोटा सिरा लेके डीप एक्स्ट्रा कवर में। ये देखिए दो सितारे स्पॉन्सर एंड ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज के सुपर स्टार हरेश पाटिल और स्पॉन्सर के सुपर डिपर संजय मात्रे। इस मरतबा बहुत ही खूबसूरती के साथ गेंद को मोड़ दिया है लॉन्ग लेग बाउंड्री की तरफ, 1 रन स्कोर में बढ़ता हुआ, स्कोर आगे सरकता हुआ पहुंचा है 47 रन 3 विकेटों के नुकसान पे। चौथे ओवर का खेल चलता हुआ और जॉली बहुत ही कंट्रोल कर रही है अब मैच को। मोती ने 2 विकेट लिए, 1 विकेट हासिल की प्रेम ने और 1 विकेट अमोल पाटिल, कुल मिलाकर 4 विकेटें गिरी। मोती
मिस मरतबा अरशद चौधरी ने लॉप कर दिया, इनको भी जाना होगा। पांचवा विकेट गिरता हुआ, क्या ओवर डाला है मोती ने, कुल मिलाकर 2 रन और 3 विकेट। दाएं हाथ के बैट्समैनों के लिए गेंदों को बाहर निकाला था, यही कारण रहा था कि टाइम नहीं कर पाए वहां पे बैट्समैन। क्या ओवर रहा था भिवंडी के रिकी पॉइंटिंग मोती का, 1 ओवर 2 रन और 3 विकेट। अब एनआर को बैकफुट पे ढकेल दिया है, 4 ओवर में 47 रन बने और 5 बड़ी विकेट गिरे हैं। नए बैट्समैन बल्लेबाजी को आए प्रतीक पाटिल, जबकि नॉन स्ट्राइक पर है इस वक्त आतिश पाटिल। गेंदबाजी में प्रेम को कंटिन्यू रखा है, आप देख रहे हैं क्रिकेट के रंग। महेंद्र स्पोर्ट्स के संग प्री क्वार्टर मुकाबले चलते हुए सुभाष जाधव आमणेपाड़ा ग्राम पंचायत सदस्य एनआर ओरबाड़ा संघाला शुभेच्छा दिल्या आहेत, धन्यवाद सुभाष जाधव साहेब। प्रतीक पाटिल सामना करें गेंदबाज प्रेम का, प्रेम राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए। प्रतीक के लिए टॉप एज, 1 और विकेट। ये क्रिकेट है, कहां पहले ओवर में 24, बिना किसी विकेट के कहां 47 पे 6। इसीलिए तो क्रिकेट को फनी ग्लोरियस अनसर्टिनिटी चाम भरा क्रिकेट खेल कहते हैं। ये देखिए बल्ले के ऊपर लगी थी, कोई गलती नहीं की शॉर्ट फाइन लेग के फील्डर ने। चौली अपने रंग में आती हुई निश्चित अपन पहतो पहले षटका मध्य अतिशय उत्कृष्ट धाव संख्या होती, मात्र जे 3 फलंदाज बाद है तीन ही फलंदाजा ने मिस टाइमिंग फटके अपने पहाय मिले, मिडल ऑफ द बैट फटके खेलता आल नौते, परिणाम स्वरूप 3 मोटे फलंदाज बाद दोन फेल मध्य परतले। यस, क्रिकेट हो या जिंदगी, वक्त को कभी भी मिस नहीं करना चाहिए, टाइमिंग को कभी भी मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि वक्त किसी के लिए रुकता नहीं है। नए बैट्समैन केतन आए, अभी भी बहुत स्ट्रांग बैट्समैन 2 क्रीज पे मौजूद हैं, लेकिन डिपेंड करता है कप्तान आतिश पाटिल पे। अच्छा ड्राइव बाबा रे, 1 और विकेट। क्या गेंदबाजी हो रही है, पिछली 7 गेंदों पर 5 विकेट गिरे हैं और पिछली 3 गेंदों पर 3 विकेट। तू चल माया आया, लेकिन पहुंच भी नहीं रहे तो बैट्समैन वापस जा रहे हैं। एनआर की दुर्गत बनती हुई अब बल्लेबाजी की, मुंह बोलती बंद करना जिसे कहते हैं कि बल्लेबाजी की बोलती को बंद कर दिया है जॉली के गेंदबाजों ने। नवीन फलंदाज अभी अभी याला मात्र एक चांगली फलंदाजी करावी लागेल, कारण अभी नहीं तो कभी नहीं, एक खराब स्थिति मध्ये येणार बोरपाडा संघ सापडलेला आहे। अभी आए देखना, अभी कभी तक रहते हैं। राइट आर्म ओवर द विकेट, इस मरतबा यॉर्क कराने की कोशिश, शॉर्ट बैक लिफ्ट, बल्ले को नीचा करके फ्लिक कर दिया गेंद को वाइड स्मिथ विकेट पर, 1 रन। 47 से ट्रैफिक से स्कोर निकलकर अब 48 पे पहुंचा है, 7 विकेटों के नुकसान पे। बहुत ही इंजॉय किया जा रहा है। आज 7वां मुकाबला रहेगा बिंडियन बनाम धनेश कुक से, और आखिरी मुकाबला महेंद्रा बनाम एसपी दापोडे। राइट आर्म राउंड विकेट जाते हुए, इस मरतबा चॉप किया छोटी बैकलिप से डिपिश गली में, 1 रन। मजबूर कर दिया एनआर के बल्लेबाजों को झुक के बल्लेबाजी करने में।
आप देख रहे हैं क्रिकेट के रंग महिंद्रा स्पोर्ट्स के संग एमएलए ट्रॉफी 2018 में आप सभी का इस्तकबाल है। गेंदबाजी कर रहे हैं गेंदबाज प्रेम, अच्छी गेंद, फिर से आगे रखा था बल्ले का बाहरी किनारा, कोई रन नहीं। नपी तुली गेंदबाजी जिसे कहते हैं, नाप तोल के गेंदबाजी की जा रही है, यही तो जॉली टीम की खासियत है। पहले ओवर में 24 बने थे, दूसरी टीम रहती आधा मैच हार जाती, इन्होंने तो पूरा मैच बना लिया। फुल टॉस गेंद, स्लॉग स्वीप, एक और विकेट। कैचिंग कितनी भारी हो रही है, निहार ने कोई गलती नहीं की, डीप मिड विकेट पर आठवां झटका। पांच ओवर स्कोर है 49 रन और विकेट गिरी 8। कहां पहले ओवर में 24 पे कोई विकेट नहीं, और कहां उसने आधे रन मिलाए तो 8 विकेट गिरे हैं 4 ओवर में। ये देखिए किस तरह से विकेट गिरा, स्लॉग स्वीप किया था घुटनों के बल बैठ के, बहुत तेज स्ट्रोक निहार के हाथों में। आतिश पाटिल क्या लेट गोपीनाथ मुंडे वाली बल्लेबाजी आखिरी ओवर में करते हैं, जो उन्होंने कीर्तिमान स्थापित किया था टेनिस क्रिकेट में। प्रशांत मात्रे को क्या पता था गर्म पानी में बल्लेबाजी को आना होगा, और गर्म धूप भी है। आतिश पाटिल सामना करें गेंदबाज अमोल पाटिल का। गेंदबाजी को बहुत अच्छा बदला गया है। पहली गेंद बॉल अराउंडी लेग्स, जश्न मनाते हुए अमोल पाटिल, आतिश भी चले। पिछले कई सालों से पहली मर्तबा हम नहीं देख रहे हैं, एनआर ऐसा ही करती है, शुरुआत बहुत अच्छी करती है, बाद में धड़ाधड़ धड़ाधड़ वापस। इंजॉय किया जा रहा है एमएलए ट्रॉफी को। पहले ओवर में तो बहुत था, लेकिन बाद में शुभा धुमाल का ये उड़ाया नहीं लगा, जिसने उड़ाया वो वापस चला गया। अमोल पाटिल आखिरी जोड़ी बीच मैदान पर बल्लेबाजी के लिए जहीर, डरबन साउथ अफ्रीका से जहीर को ऑल द बेस्ट कहा है हसनैन ने, ऑल आउट। एक ओवर में 24 और 49 पे ऑल आउट एनआर बोर्ड पर, क्या पहली टीम बनी है दूसरी टीम बनी है? ये देखिए एनआर की बल्लेबाजी की दुर्गत। अब 50 का लक्ष्य, आइए अगले प्री क्वार्टर टॉस की तरफ हम बढ़े। खेलने वाली टीमें मयूरेश स्पोर्ट्स और जय भोलेनाथ स्पोर्ट्स सरोली पाड़ा। देखिए क्रिकेट खेल ऐसा है, उससे कोई भी दूर नहीं रहा। टॉस के लिए डॉक्टर
गणेश पाटिल जी, गणेश मात्रे जी हमसे जुड़ चुके हैं और दोनों टीमों को ऑल द बेस्ट, सागर भुईर और बाला तरे। डॉक्टर गणेश मात्रे और शरद मात्रे, शरद मात्रे आज हमारे लिए पूरी तरह फ्री हो गए हैं। और ये सिक्का मैं आपको बताता क्योंकि संजय मात्रे का कल जब कैच लिया था वहीं से मैच हाथ से आपके चला गया था। ये सिक्का दो दिन रहेंगे क्रिकेट के रंग महिंद्रा स्पोर्ट्स के संग और आपका हमारा सबका अपलामदार। उसको जीता है जेबलीनाथ स्पोर्ट्स सरोली पाड़ा ने। डॉक्टर साहब ये गिफ्ट एम्पर आपको देना है रघुनाथ मात्रे स्पॉन्सर और नैनेश्वर जयंत मात्रे स्पॉन्सर, ये बैग भी आपको देना है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपसे निवेदन है आपको मंच की शोभा को बढ़ाना है। सागर भुईर, सबसे पहले तो बताइए कि एमएलए ट्रॉफी के प्री क्वार्टर को खेलते हुए आप कैसा फील कर रहे हैं? बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं, बहुत दिन के बाद अच्छे टूर्नामेंट में अच्छा प्रदर्शन हो रहा है तो बहुत ही मजा आ रहा है खेलने। ये बताइए आपने टॉस जीता है क्या करना चाहेंगे? बॉलिंग करना चाहेंगे। रीजन ये कि शाम का समय, दोपहर का समय और चेस करना आसान रहता है या और कोई रीजन है? नहीं, हमारी बॉलिंग लाइन भी स्ट्रांग है तो कम से कम में रोकने का प्रयास करेंगे और अच्छा खेलने का प्रदर्शन। कम से कम एक टारगेट रहेगा कि 6 ओवर में मयूरेश को आप कहां तक रोकेंगे? 60 रनों तक रोकना चाहिए। और अंडर 60 रोकने में वो कौन सा बैट्समैन है जिनको थोड़ा जल्दी में आउट करना चाहेंगे सागर भीर? बैट्समैन तो सभी अच्छे हैं, मयूरेश में फिर भी जगदीश नाइक है, बाला और हरी को जल्दी से जल्दी आउट करना चाहिए। तो अपेक्षा करें कि आपने 9 स्टार ट्रॉफी में इंडियन जैसी मजबूत टीम को शिकस्त दी या मयूरेश को शिकस्त देके क्वार्टर फाइनल की तरफ देख रहे हैं? हाँ जरूर। ऑल द बेस्ट। मेरे साथ बाला तरे, बाला तरे पहले ये बताइए कि आप अगर टॉस जीतते तो क्या करते? हम भी फील्डिंग करना चाहते थे लेकिन अभी बैटिंग मिले। देखिए कल भी बैटिंग बहुत अच्छी रही थी, खासतौर से वंडर ऑफ इंडिया जगदीश नाइक ने बहुत अच्छी बल्लेबाजी की थी। 6 ओवर में दिन के मैच में अलग लक्ष्य रखना चाहेंगे आप? जी जरूर, कल नाइट में हमने 74 मारे थे तो इस डे में भी हम लोग 70 प्लस करना चाहते हैं। एक बात है कि जगदीश नाइक तो अपने नंबर पे आएंगे, हरी जोशी के फॉर्म को लेकर थोड़ा बहुत चिंतित हैं आप? जी हाँ जरूर, और ये मैच में फॉर्म में अपेक्षा करते हैं। तो उम्मीद करें कि क्वार्टर फाइनल में महिंद्रा पहुंचिए, मयूरेश भी पहुंचने जा रही है। जरूर। ऑल द बेस्ट। द न्यूज फ्रॉम द टॉस बॉक्स इज जय भोलेनाथ सरोली पाड़ा वन द टॉस, दे डिसाइडेड टू द बॉल फर्स्ट, इज बैक टू द कमेंट्री बॉक्स। अंदाजचषक 2018 मध्ये आपलं सर्वांचं मनपूर्वक हार्दिक स्वागत आहे। व्यासपीठावर डॉक्टर गणेश मात्रे उपस्थित, त्यांचं स्वागत आणि सन्मान करायचं। मी ज्ञानेश्वर मात्रे यांना विनंती करतो की आपल्या शुभ हस्ते आपण त्यांचं स्वागत आणि सन्मान करायचं। वेलकम, सुस्वागतम। सदानंद भुईर, कोणगावचे सामाजिक कार्यकर्ते आपल्यामध्ये उपस्थित झाले आहेत, त्यांचं देखील स्वागत आणि सन्मान करायचं। वेलकम, सुस्वागतम। कोणगावचे सामाजिक कार्यकर्ते सदानंद भुईर यांचं स्वागत आणि सन्मान केलं जात आहे। अंदाजचषक 2018 मध्ये आपलं सर्व सन्मान्य पाहुण्यांचं मनपूर्वक हार्दिक स्वागत आहे। आपण पाहतोय क्रिकेटचा महासंग्राम 2018। भिवंडीतील प्रत्येक घराघरात आणि प्रत्येकाच्या मनामनात अधिराज्य निर्माण करणारा तुम्हाला सर्वांचा लाडका चषक अंदाजचषक 2018 मध्ये पुढे एकदा सर्वांचं मनपूर्वक हार्दिक स्वागत आहे। सन्मान्य आमदार रुपेंद्रराव म्हात्रे साहेब, कार्यक्रमाचे आयोजक लायन भिवंडी शिवसेनेचे गटनेते संजयभाई म्हात्रे, महेंद्र स्पोर्ट क्लब, महेंद्र समाज कल्याणकारी संस्था, मयूरेश इंटरप्राइजेस आणि गावदीप स्पोर्ट बारवरच्या वतीने आपलं सर्वांचं हार्दिक स्वागत आहे। ओ टू कॉमेंट्री बॉक्स। धन्यवाद। शाहिद खान हमसे जुड़ चुके हैं और शाहिद खान आपके मालूमात के लिए कि पहले ओवर में 24 बने थे एनआर के और 49 पे ऑल आउट। बिल्कुल, एनआर का क्रिकेट भी बिल्कुल अजीब वो गरीब नजर आ रहा है। कई बार हमने देखा कि एक बार हमने देखा था वाली ट्रॉफी में 96 रन चेस हुए थे एनआर के सामने, लेकिन अब यहाँ पर आज का क्रिकेट अलग देखा हमने। पहली गेंद थी, शॉर्ट थी थोड़ी सी, बैट फुट पिक करा रहा, स्ट्रोक खेलने की कोशिश अरविंद की, एक रन। बिल्कुल पहली ओवर में 24, दूसरी ओवर में 7 और तीसरी ओवर में 14। अगर हम देखें यहाँ पर तो 31, 14, 45। रन तीन ओवर में थे और उसके बाद अगर हम देखें तो 2 रन का ओवर बहुत ही बेहतरीन मोती का, उसके बाद प्रेम का फिर 2 रन का ओवर और फिर अमोल ने तो टीम ही ऑल आउट कर दी।
इस बीच गेंद फिर से अच्छी गेंद थी वहां पर, क्रॉस डिवाइडेड खेलना चाहते थे सीधे बल्ले से, अभी क्या तो में गेंद जाती हुई एक रन से स्ट्राइक को रोटेट किया, मयूर का खाता खुलता हुआ। देखिए संतोष मडवी ने 23 रन बनाए, उनका करियर इस मैच में दाव पे लग गया है, क्योंकि वही एक ऐसे गेंदबाज है जो जॉली की विकेट लेके उन पर दबाव बढ़ा सकते हैं। बिल्कुल, जॉली की अगर देखें हम तो बल्लेबाजी काफी स्ट्रांग है, क्या बैटिंग की है अभी तक दो स्पर्धा हमने देखी, अरविंद और मयूर रितेश मोहिल ने। छोटी गेंद और पावरफुल 6 रन, अरविंद जो बॉडी फॉर्म में चल रहे हैं, जवाब दे दिया वहां पे संतोष मडवी को टिट फॉर टैट, जिस तरह का सिक्सर उनको संतोष मडवी ने लगाया था उसी का जवाब अरविंद देते हुए। ये देखिए शॉट बहुत अच्छा था, ज्यादा पिछले पांव पे चले गए थे, हालांकि मुश्किल शॉट था, ऑफ स्टंप के बाहर से खींच के मारा 6 रन, चाबुक शॉट। स्कोर इस वक्त 8 रन, बहुत अच्छी शुरुआत हम देख रहे हैं। जॉली कामत गिल की अगर बात करें तो बल्लेबाजी बहुत ही बेहतरीन अभी तक अगर देखें तो, अरविंद और मयूर ने तो बहुत बेहतरीन बल्लेबाजी की है, रितेश जिन्होंने अर्धशतक जमाया था पिछले मुकाबले में बहुत ही फॉर्म में है, उसके बाद अगर हम देखें तो प्रेम है, निहार है, एक बहुत अच्छे हार्ड हिटिंग बैट्समैन राकेश है, मोती है, अमोल, काफी ज्यादा बैटिंग लाइनअप है जॉली कामत गिल के पास भी। और दिन की रोशनी में मैं कहूंगा यहाँ पर जो 49 का लक्ष्य रखा है तो एक छोटा लक्ष्य कहा जाएगा भापे सर एनआर भोपाड़ा का। यस, इसके बाद जो मुकाबला है जहां पे टॉस को जीता है भोलेनाथ स्पोर्ट्स ने पहले फील्डिंग करने का फैसला लिया है, उसके बाद दोस्तों आज का फॉर्मेट थोड़ा सा चेंज है क्योंकि बी इंडियन और धनेश का मैच 9वां रखा गया है और 7वां रखा गया है और 8वां मैच रहेगा महेंद्रा बनाम एसपी दापोडे। इस बीच गेंद परफेक्ट गेंद और इसी के साथ अरविंद की बारी समाप्त, ब्यूटीफुल बॉल, ब्यूटीफुल बॉल, स्विंगिंग यॉर्कर फ्रॉम संतोष मडवी, क्लेम द वेरी इंपॉर्टेंट विकेट ऑफ कैप्टन अरविंद। दिस मैच इज नॉट गुड फॉर अरविंद बिकॉज ही गिवन में लॉट ऑफ रन्स, टोक रशर, परफेक्ट यॉर्कर एंड देयर इज अ लुक एट दैट ब्यूटीफुल बॉलिंग एक्शन right on the toe in front of middle stump, easy decision for umpire raising his finger. जॉली स्पोर्ट कामदार संघाला शुभेच्छा दिले, जय पाटील, हरिकेश मात्रे, जीत पाटील, अनिकेत पाटील नातू, संकल्प पाटील आणि करण राजपूत। बड़ी विकेट यहाँ पर अरविंद की। और एक चीज है यहाँ पर, अगर एनआर को मैच को जीतना है तो दबाव बनाना होगा, और दबाव जब बनेगा जब आप यहाँ पर जॉली कामत गिल के विकेट गिरेंगे। पहला विकेट गिरता बल्लेबाजी के लिए आए हैं राकेश। संतोष इस बीच गेंद बैठ के स्वीप किया, वहां पर फील्डर मौजूद है, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। स्कोर इस वक्त 9 रन, अच्छी शुरुआत तो हम जरूर कहेंगे यहाँ पर, जो एवरेज है 8 के थोड़ा सा ऊपर का, अब यहां पर मैं कह सकता हूं कि उसके ऊपर चल रही है, हालांकि एक महत्वपूर्ण विकेट जरूर गवाया है जॉली कामत गिल ने। संतोष टू मयूर, इस बीच गेंद फिर से लंबा स्ट्रोक लेने की कोशिश, वहां पर देखना है डायरेक्ट हिट करने की कोशिश, निशाना चूका, अगर निशाना डायरेक्ट होता तो मयूर को जाना होता। तो इसी के साथ एक ओवर की समाप्ति, कुल मिलाकर रन बने हैं 10, एक विकेट के नुकसान पर जॉली स्पोर्ट्स का मतलब। बिल्कुल, 5 ओवर में 40 रन चाहिए, आस्किंग रन रेट 8.00 का है। आज कई बड़े मुकाबले आप देखने जा रहे हैं और धीरे धीरे दर्शक हमसे जुड़ते हुए, आज फाइनल से पहले फाइनल भी आप देखेंगे धनेश और बी इंडियन का, आज बेस्ट ऑफ बेस्ट महेंद्रा बनाम एसपी, और आज क्लैश ऑफ टाइटंस मैगी बनाम पायनियर।
पांचवा मैच सोना देवी टिमगर और अगली मैच की विजेता टीम। प्रतीक पाटिल को गेंदबाजी के लिए बुलाया गया है। प्रतीक इस बीच बहुत अच्छी गेंद थी, फुलर लेन की गेंद थी, वहां पर देखना है डायरेक्ट हिट करने की कोशिश, निशाना बहुत खराब, एक रन पूरा। स्कोर इस वक्त 11 रन और यही सोच है जॉली स्पोर्ट्स की कि सिंगल से भी रन बनाए जा सकते हैं। बाबी सर कोई जोखिम नहीं, एक दो सिक्सर से भी काम बन सकता है। नहीं, लेकिन एक बात ये भी है कि ज्यादा सावधानी भी खतरे से खाली नहीं होती है और ज्यादा जोखिम खतरे को बुलावा करता है। बिल्कुल, कई बार हमने ऐसा देखा है कि ज्यादा सावधानी में टीम पीछे चली जाती है। प्रतीक तुराकेश इस बीच गेंद फिर से बहुत ही खूबसूरत स्ट्रोक निकाल दिया गैप में, पॉइंट की दिशा में फील्डर मौजूद है, वहां पर हल्के से मिस फील्ड, दूसरे का कॉल और दो रन पूरे। फ्लैशी स्क्वायर ड्राइव किया था, स्लैश करते हुए ऑफ स्टंप के बाहर, खराब फील्डिंग अरशद चौधरी की। बिल्कुल, जब एक नाजुक स्थिति हो बाबे सर तो फील्डरों का भी साथ बहुत जरूरी होता है। ये देखिए स्लैश करते हुए गेंद को प्रतीक तुराकेश, इस भी फिर से अच्छी गेंद थी, फिर से पुश किया, बहुत ही खूबसूरत स्ट्रोक दिशा दी, अच्छी फील्डिंग इस वक्त आतिश की, एक रन। स्कोर इस वक्त 14-14, लॉस ऑफ वन विकेट जॉली स्पोर्ट्स का अमदगर। इस मैच की विजेता टीम और एनआर मैगी और पायनियर की विजेता टीम के बीच में क्वार्टर फाइनल रहेगा। बिल्कुल, आज सभी मुकाबले बहुत ही संघर्षपूर्ण रहेंगे बाबा सर। इस बीच गेंद फिर से लंबा स्ट्रोक लेने की कोशिश, गेंद और बल्ले का सही संपर्क तो नहीं हुआ लेकिन एक रन जरूर मिलेगा। स्कोर इस वक्त 4 रन। मयूर 4 पे पहुंचे, स्कोर अगर देखे तो 15-15। प्रतीक बहुत अच्छी गेंद इस वक्त, जैसे ही देखा रिवर्स स्ट्रोक खेलने की कोशिश, गेंद को और बाहर रखा, एक रन, दूसरे का कॉल। और देखिए यहां पर मयूर या राकेश आउट होकर वापस जाते हुए, देखने अंपायर किसको आउट घोषित करते हैं वहां पर, और अंपायर का जो भी निर्णय रहेगा वो अंतिम रहेगा। बिल्कुल, शुभा धुमाल पिछले 10 दिनों से कह रहे उड़ाया, आज उड़ाने के चक्कर में एनआर के 9 बैट्समैन आउट हुए। मयूर आउट होके वापस जाते हुए, अगर एवरेज हम यहां पर देखते हैं तो बिल्कुल सतीश चल रहा है, कोई जोखिम लेने की जरूरत नहीं थी लेकिन यहां पर जबरदस्ती जोखिम लिया गया और एक बड़ी विकेट यहां पर मयूर के गिरती हुई। नए बैट्समैन भिवंडी के रिकी पंटिंग मोती बल्लेबाजी को आए, कमाल के खिलाड़ी है ये वहां पे अगर रुक गए तो एनआर के लिए एक नहीं पूरी 12 कठिनाइयां पेश करेंगे। बिल्कुल, मोती भी कई अरसे से जॉली कामतगर के लिए खेले भावे सर और बहुत अच्छा क्रिकेट उन्होंने खेला है। प्रतीक का ये बहुत अच्छा ओवर था, अभी तक अगर हम देखें प्रतीक ने तो सिर्फ अपने इस ओवर में 6 रन दिए हैं 5 गेंदों में और आखिरी गेंद अभी बाकी और स्ट्राइक पे नए बैट्समैन मोती। इस बीच अगेन अपील वहां पर, लेग बाइस का इशारा अंपायर दिनेश का, तो कुल मिलाकर दो ओवर की समाप्ति 17 रन 2 विकेट के नुकसान पर जॉली स्पोर्ट्स का मतगर। दो ओवर 17 रन और 2 विकेट, मुकाबले में अभी भी काफी जान बाकी है, बचे हुए जो 4 ओवर हैं उसमें 33 रन चाहिए, आस्किंग रन रेट 8.25 का है और 8 विकेट हाथ में है जॉली स्पोर्ट कामत करके। मिडल कॉन्फ्रेंस हो रही है एनआरकी के, कुछ ऐसा अलग किया जाए जिससे मैच को खींचा जाए। नैनेश्वर मात्रे अन्य मान्यवर्ष के साथ संतोष मडवी को कंटिन्यू रखा गया है, मरता क्या ना करता, ये सही सोच है, कहीं भी ढील देने नहीं चाहती है एनआर बाबे सर की, को उन्हें पता है कि मेन फ्रंट लाइन गेंदबाज है संतोष मडवी और अगर एक दो विकेट और मिल गए यहाँ पर तो कहीं ना कहीं
मैच बन सकता है, क्योंकि अगर हम देखिए तो जॉली क्यास अभी भी 8 विकेट शेष है, और 8 विकेट शेष रहने के बाद अबे सर यहाँ पर जोखम ले सकते हैं बैट्समैन, लेकिन जोखम लेने की जरूरत नहीं क्योंकि जो एवरेज है वो 8 रन से थोड़ा सा ज्यादा। संतोष मडवी अब स्ट्राइक पर है, मोती इस बीच गेंद क्रॉस द बैटेड खेलना चाहते थे, कारपेट के सारे गेंद जा रही है, 1 ही रन। स्कोर इस वक्त 18, लॉस ऑफ 2 विकेट जॉली स्पोर्ट्स कामतगर। अच्छा हो रहा प्रतीक का, जहां पर 10 रन संतोष ने दिए थे, 1 विकेट लिया था, वहां पर 7 रन प्रतीक ने दिए। संतोष इस बीच अगेन स्लॉक किया, सीधा फील्डर के हाथों में, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं है। राकेश स्वीप स्ट्रोक बहुत ज्यादा खेलते हैं बाबेसर, हमने देखा था चैलेंज ग्राउंड पे भी जो बैठक स्ट्रोक है वो बहुत ज्यादा और उसके माहिर भी है। संतोष फिर से एक बार बिल्कुल तैयार, पटकी भी गेंद बैटर पे चले गए, बहुत ही खूबसूरत स्ट्रोक पॉइंट की दिशा में, और ये देखिए गेंद इस वक्त बॉडी के बाहर जाती हुई, 4 रन। अतिश पाडिल थोड़ा सा आगे आ गए और गेंद थोड़ा सा घूमती हुई 4 रनों के लिए, हालांकि जगह दे बैठे थे वहां पे संतोष मडवी। ये देखिए शॉर्ट वाइड एंड पनिश्ड, बहुत खूबसूरत स्क्वायर का ट्रिकी पॉइंटिंग के अंदाज में मिस जज किया था और गेंद कवर पॉइंट बाउंड्री के बाहर जाती हुई 4 रन। चौके की मदद से स्कोर अब स्कोर बोर्ड पर 23 रन, 23, मतलब अभी भी 26 रन चाहिए, और अगर हम देखते हैं तो गेंदें बची है 21। संतोष टू मोती, इस बीच बहुत अच्छी गेंद थी वहां पर, फुलर लेन की गेंद थी, कारपेट के सारे खेला मोती ने, अभी थे वहां पर 1 ही रन। स्कोर इस वक्त 24 रन, 24, अभी भी जीत के लिए 25 रन चाहिए, और कोशिश की जा रही है एनआर की तरफ से कि विकेट लिए जाए, दबाव बनाया जाए। संतोष टू राकेश, इस बीच गेंद लंबा स्ट्रोक लेने की कोशिश, गेंद हवा में नहीं पहुंच पाए फील्डर, 1 ही रन। स्कोर 25 रन, बिल्कुल कट टू कट मुकाबला है यहां पर बाबे सर, हम कह सकते हैं कि 2 विकेट तो जरूर गवाए हैं, लेकिन अभी भी 2 अच्छे बैट्समैन क्रीज पर है। आने वाले बैट्समैन में अगर हम देखें तो निहार एक बहुत अच्छे बैट्समैन है, रितेश है, प्रेम है, स्वयं अमूल है, तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं यहां पर के एनआर की कोशिश है विकेट लेने की और जॉली की कोशिश है कि मैच को आगे बढ़ाने की। संतोष इस बीच गेंद लंबा स्ट्रोक लेने की कोशिश, बल्ले का अंदरूनी सिरा, तो इसी के साथ कुल मिलाकर 3 ओवर की समाप्ति, 26 रन बने हैं अब 18 गेंदें और जीत के लिए 23 रन की जरूरत जॉली स्पोर्ट्स कामतगर को। मतलब 8 रन प्रति ओवर चाहिए, ये मुश्किल तो नहीं है लेकिन देखना है क्या एनआर अच्छा कमबैक करती है या फिर जॉली स्पोर्ट्स कामतगर आसानी से जीत हासिल करती है। आगे एक हाल सुनाने के लिए सिद्दीक बाबे, थैंक यू शाहिद खान, एंड ऑफ द थर्ड ओवर 26 फॉर द लॉस ऑफ 2 विकेट्स। यू आर वॉचिंग क्रिकेट के रंग, महेंद्र स्पोर्ट्स के संग MLA Trophy 2018, warm afternoon and warm welcome all of you from Rupesh Matre, Sanjay Matre, Mahindra Sport, Mayuresh Sports, Gaudevi Bhadwar and Bhavik Enterprises. The match between Jolly Sport Kamatkar and NR Borpara. From here Shahid Khan, NR looking badly some quick wickets. Sonia Patil, today is a in
different style Papiya Khari coding NR Bobara please field se jaye once more middle conference going on umpire change the ball so 26 for the loss of 2 wicket next match Mayuresh versus Sarolipada Jaibalenath Sports Sarolipada won the toss they decided to the field first then war of titans between Maggie and Pioneer so two batsmen Moti and Rakesh is the love to play slog sweep and sweep his stroke famous player Moti one of the great batsmen in taluka cricket is going to be Zahir brought into the attack once more from Durban South Africa Asnain all the best for Zahir watching on YouTube welcome Asnain in Durban South Africa and there we was Zahir facing him Moti 18 balls 24 needing to victory now lot of depend on Zahir who up to the wicket now right arm over the wicket first to Moti not a very good stroke around his off stump try to pull it as ball inner edge of the bat rose to short mid wicket and with the stroke batsman through for one so 27 for the loss of 2 wicket fourth over in progress अंदाज चषक 2018 मध्ये सुभागमान झालेला आहे सन्माननीय उद्योगपती शरद भोईरसाहेब आपला अंदाज चषक 2018 मध्ये हार्दिक स्वागत आहे कबीर ठाकरे आपला देखील हार्दिक स्वागत आहे वेलकम सुस्वागतम आपण पाहतोय अंदाज चषक 2018 क्रिकेटचा महासंग्राम एंड देयर वी वॉच जाहीर राइट आर्म ओवर द विकेट अबाउट दिस टाइम ही वाज स्वीप बट फील्डर फाइंड द बॉल एट थर्ड मैन Atish Patil is there one to score now score moves up to 28 for the loss of 2 wicket Jolly Sport Kamatkar chasing a target of 50 still match in balance position this time fine delivery try to york with the short back leaf soft and drive to wide shop deep mid off Santosh Madvi is there. Lot of time batsman cross for a easy single. 29 for the loss of 2 wicket. Fourth over in progress. Zahir. Right arm over the wicket. Facing him Rakesh Patil who used the depth of crease. Zahir ball this time slot sweep. 6 runs what a shot predetermined stroke played by Rakesh bahut badhiya stroke off stump ke kafi bahar ki gend thi halanki babe sir kitni jaldi wahan par lend ko pad liya ye dekhiye pura white pe aakar khade rahe aur zahir ne aur bahar ki gend aur badhiya stroke is tarike ke stroke thoda sa difficult zarur hote mushkil zarur hote lekin kai bhendi ke batsman hai jo bahut aasani se khelte yes this type of stroke Rakesh Patil played against Papa Suse in Pratibha Vilas 2015 semi-final. And there we watch Zahir. Turn from far end. Bostu Rakesh switch it. Over the covers. Elegant. Magical stroke. 6 runs. What a shot! Look like the left-handed batsman is stuck, and Zahir in tremendous under pressure now. Back to back 2-6 and his score bouncing to
41 now jolly looking marching towards to the victory. Open the door of quarter final. This time put away. There's the fielder, fine effort. But Moti looking for a second, no says by Rakesh. So 1-2 is score now, 42-2. Jolly Sport in commanding position. That marks end of the fourth over. बिल्कुल बहुत बढ़िया बल्लेबाजी इस ओवर में हमने देखा. बिल्कुल आसानी से ऐसा लग रहा है कि जॉली स्पोर्ट्स कामतगर जीत की तरफ बढ़ी है. कोई जोखिम नहीं ले रहे बैट्समैन, जैसे ही लूज गेंद मेरी उसका फायदा उठा रहे, अच्छी गेंद को सिंगल में स्ट्राइक को रोटेट कर रहे. ये सही सोच. अब देखिए जो एक बड़ा ओवर चाहिए था जॉली स्पोर्ट्स कामतगर के लिए वो अब आ चुका है यहाँ पर, क्योंकि अब जीत के लिए 12 गेंदों में सिर्फ 8 रन चाहिए और हम कह सकते हैं कि जॉली स्पोर्ट्स की अब मजबूत पकड़ पूरी तरह बैठ. 4 ओवर 42 रन और 2 विकेट. गेंदबाजी में अब बुलाया गया गेंदबाज प्रतीक पाटिल को. 12 गेंदे 8 रन. हालांकि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है लेकिन बहुत ही आसान इक्वेशन है. 8 रन चाहिए 8 विकेट आपके हाथ में. लेकिन पिछले साल डेप्यूटी मेयर में 7 रन चाहिए थे 7 विकेट एनआर के हाथ में थे, नहीं बने थे. नक्कीच या ठिकाणी ऑल द बेस्ट आलेले जॉली स्पोर्ट कामतगर संघाला विशाल मच्छा यांनी ऑल द बेस्ट दिलेला आहे. राइट आर्म ओवर द विकेट. इसमें दबा अच्छी गेंद, पैरों से टकराई डॉट गेंद. 11 गेंदे 8 रन. पहले ओवर में जब आप 24 बनाते हैं और 6 ओवर में जब आप ऑल आउट हो जाते हैं 49 पे, तो इससे खराब क्रिकेट बल्लेबाजी क्या हो सकती. उड़ाया के चक्कर में एनआर उड़ती हुई. ये देखिए उक्की फील्डर मौजूद है, आउट राकेश. थोड़ी सी शॉर्ट गेंद की वहां पर आपने देखा कि राकेश का बड़ा विकेट गिरता हुआ. अच्छी बल्लेबाजी करके लेकिन आउट हुए. 10 गेंदे 8 रन. प्रतीक पाटिल अपनी तरफ से बहुत कोशिश कर रहे हैं टीम को वापस मैच में खींचने की. हालांकि कभी कभी ऐसा होता है कि रन बहुत आसानी से बन जाते हैं और कभी कभी ऐसा होता है कि रन एकाएक रुक भी जाते हैं. प्रतीक पाटिल राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए निहार के लिए. फुल टॉस गेंद फ्लिक किया. ओहो बहुत बढ़िया कोशिश केतन की लेकिन हाथों से लगने के बाद गेंद बाउंड्री के पीछे छुपती हुई. 6 रन. अगर ये कैच पकड़ा जाता तो एमएलए ट्रॉफी का सबसे अच्छा कैच रहता, क्योंकि जमीन से लगभग ये देखिए 3 फीट ऊपर छलांग लगा दी थी गोलकीपर की तरह वहां पे खड़े खिलाड़ी केतन ने. और वाइड 1 रन चाहिए. जॉली ओपन द डोर ऑफ क्वार्टर फाइनल. क्वार्टर फाइनल के दरवाजे को खोल चुकी है और छठा मुकाबला खेलेंगी पायनियर और मैगी की विजेता टीम से. इस मरतबा पुल गेंद मैदान के बाहर और एनआर एमएलए ट्रॉफी के बाहर. उड़ाया लेकिन उड़ गई एनआर. कांग्रेचुलेशन जॉली स्पोर्ट कामतगर. अमोल पाटिल, अरविंद मोती, राकेश, नियार, रितेश, मयूर एंड ऑल टीम एंड हार्ड लक एनआर बोरपाड़ा.
the captain Atish Patil and especially Santosh Madhvi. Hard luck. आइए परफॉर्मेंस जो खिलाड़ी है वह है संतोष मडवी और मैन ऑफ द मैच है और मैन ऑफ द मैच है बेस्ट परफॉर्मर संतोष मडवी. तो मैन ऑफ द मैच है भिवंडी के रिकी पॉइंटिंग मोती इज ओवर टू मनोहर तरे. खेल की शुरुआत होंगी तो आपके साथ रहेंगे शुभा धुमाल और अजय खरत. धन्यवाद कमेंटी बॉक्स अपन बहुत अहमदाबाद चषक 2018 बेस्ट परफॉर्मन्स है संतोष मडवी यानी मैन ऑफ द मैच भिवंडी चा रिकी पॉइंटिंग अपन स्टेज रहा है. संतोष मडवी इस सुंदर बेस्ट परफॉर्मन्स साठी ट्रॉफी देतील डॉक्टर गणेश म्हात्रे यांना विनंती असेल आपल्या शुभास्ते हा मोमेंटो द्यायचा आहे. वेलकम सुस्वागतम. मॅन ऑफ द मॅच अवॉर्ड देण्यासाठी व्यासपीठावर उपस्थित आहेत सन्माननीय सरली पाडागावचे प्रसिद्ध उद्योगपती एक उत्तुंग व्यक्तिमत्व शरद बोरी साहेबांना विनंती करतोय आपल्या शुभास्ते सुंदर ट्रॉफी द्यायची आहे जी स्पॉन्सर केलेली आहे ओम साई टॉकिंग सुरेंद्र पाडे यांनी. जोरदार आहे अतिशय सुंदर खेळ. त्यानंतर सदानंद भोईर यांना विनंती असेल कवी डागरे आपण द्यायचं प्रियांश इंटरप्राइजेस संदीप जोगी यांच्या माध्यमातून एक गिफ्ट टेम्पल आहे. त्यानंतर भरत तरे आणि जगदीश पाडे आपण दोघांनी मिळून हे बक्षीस द्यायचे होम्स इंटरप्राइजेस आहे ना. विनिता विश्वनाथ तळे प्रेम तळे दीपक तळे आणि अनिल तळे यांच्या माध्यमातून जगदीश पाडे यांना विनंती असेल साई एंटरप्राइजेस संजय भाऊ तळे यांच्या माध्यमातून हे गिफ्ट टेम्पल आणि सदानंद भोईर यांना विनंती असेल शिव व्यापारी सेना महाराष्ट्र राज्य उपाध्यक्ष रमाकांत कुळवी साहेब यांच्या माध्यमातून हे गिफ्ट टेम्पल खूपच सुंदर आपण पाहिली भिवंडीचा रिकी पॉन्टिंग ज्याला संबोधलं त्यांनी अतिशय सुंदर खेळ करून मॅन ऑफ द मॅचचा अवॉर्ड पटकावलेला आहे. भिवंडीचा रिकी पॉन्टिंग म्हणून प्रसिद्ध आहेत मोती काम म्हणशील आजची अतिशय जबरदस्त मॅच होती टर्निंग पॉईंट मॅच होते आणि पुन्हा एकदा फॉर्म जॉलीस फुट कामतगिरीचा आलेला आहे. पहिले तर मी संजय भाईला अभिनंदन करतो का त्यावेळी एवढी चांगली टुर्नामेंट केली त्याचबरोबर आमदार साहेबांचा का त्यावेळी त्यांच्या पाठीमागे उभे राहिले आणि त्यांना सपोर्ट केल्याबद्दल आणि त्याचबरोबर तुमचे कॉमेंट्री पॅनल BC4 सगळ्यांचा आभार व्यक्त करतो त्यांनी इथं एक मोठी टुर्नामेंट आयोजित केल्याबद्दल आणि ही विकेट होती चांगली विकेट बनवली त्याप्रमाणे बॉलिंगला चांगली मदत भेटते बॅटिंग पण चांगली होते एक हँड भेटत होती त्या हिशोबाने बॅटिंग चालू होती. नक्कीच आता जो सामना जिंकलेला आहे पुढच्या सामन्याकडे लक्ष आहे आमदार चषकाच्या फायनलपर्यंत जाण्याचा प्रयत्न असेल काय रणनीती करायला हवी तर तुमचा सामना पुढे जाईल असं तुला वाटतंय. प्रत्येक मॅचेस काय ना काय चेंजेस करायला पाहिजे त्या हिशोबाने यंग पोरं चांगली खेळतात त्या हिशोबाने त्यांना वरती घ्यायला पाहिजे त्या चेसिंग होती त्या टायमाला त्यांना वरती ना पाठवला का तरी त्यांच्यावर प्रेशर नाही येतात आमचे सिनियर कंपन्यांनी प्रेशर घेतला त्या हिशोबाने आम्ही चालू. नक्कीच आमदार चषकातील हे आनंद आहे तो एन्जॉय करता हो आनंद करतो एन्जॉय नक्कीच खूप खूप अभिनंदन मोती हा तर भिवंडीचा रिकॉमेंडिंग मोती एक जबरदस्त सामना जिंकलेला आपण पाहतोय आणि यानंतर एक बिग मॅच आपण पाहतोय जय भोलेनाथ सरवलेपाडा वर्सेस मयुरेश एंटरप्राइजेस भादवड उपस्थित मान्यवरांचं आपण व्यासपीठावर स्वागत करणार आहोत. मी ज्ञानेश्वर मात्र्यांना विनंती करतोय आपण सरवलेपाडा गावचे उद्योगपती 40+ क्रिकेटच्या माध्यमातून एक भिवंडीमध्ये एक चांगलं ज्यांनी कार्य केलं माझे अध्यक्ष आहेत शरद भोईर साहेबांचं स्वागत आणि सन्मान करायचं आहे. मी व्यासपीठावर विनंती करतोय ज्ञानेश्वर म्हात्रे यांना की आपल्या शुभास्ते आपण त्यांचं स्वागत आणि सन्मान करायचं वेलकम सुस्वागतम. अंधार चषक 2018 मध्ये आपलं साहेब मनपूर्व हार्दिक स्वागत आहे. क्रिकेटचा महासंग्रह मागतोय आपण त्यानंतर कबीर ठाकरे समाजसेवक ठाकूरपाडा गाव त्यांचं देखील स्वागत आणि सन्मान करायचं आहे. एक जबरदस्त खेळाडू सुद्धा आहेत 40+ क्रिकेटचे त्यांचं स्वागत आणि सन्मान केलं जात आहे.
जितेंद्र फुलोरे या ठिकाणी उपस्थित आहेत, त्यांचं देखील स्वागत आणि सन्मान करायचं आहे. समाजसेवक टेमघर, अमदार चषक 2018 मध्ये आपलं हार्दिक स्वागत आहे, वेलकम, सुस्वागतम.